अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोग भी बिल्कुल खैरियत से होंगे और मेरे लिए भी दुआ किया करें और अपनी भी सेहत का ख़्याल रखा करें। मेरी इन्फॉर्मेशन मैं डेली की आप तक पहुँचा रही हूँ। आप जो है वो मेरी वीडियोज़ को लाज़मी जो है वो शेयर भी किया करें ताकि सब तक जो है मेडिकल की इन्फॉर्मेशन पहुँचती रहे। अच्छा, आज जो है ना मैं एक बहुत हमारा कॉमन मसला जो है वो उस पे डिस्कस करती हूँ, खाँसी। बहुत ज़्यादा जो है वो मेरे इर्द-गिर्द भी खाँसी के पेशेंट मौजूद हैं। मैं चाह रही थी इस पे बात करूँ। तो खुश्क खाँसी है या जो भी, तो मैं आपको ये मशवरा दूँगी कि आपने लाज़मी टेस्ट करवा लेने हैं। पता है क्या होता है कि मोस्टली हम जो चीज़ को नज़रअंदाज़ करके कॉमन ले रहे होते हैं, लेकिन होता नहीं है। अल्लाह ना करे कोई बड़ा मसला भी हो सकता है। अब 1 हफ़्ते से ज़्यादा खाँसी है तो आपको कोई और मसला भी हो सकता है। मैं नाम नहीं लेना चाह रही क्योंकि अब मोस्टली जो है वो लोग तो इग्नोर कर देते हैं, लेकिन बताना ज़रूरी है। दमा हो सकता है, टीबी या इस तरह का कोई भी मसला हो सकता है। तो खुश्क खाँसी है अगर आपको, उसका भी मैं हल बताती हूँ। अगर इसके अलावा जो है वो किसी भी किस्म की खाँसी है, बलगम के साथ आ रही है, तो आपको मैं हल बताती हूँ। आपने जो है वो टोटका करना है। ये जो है वो पीछे हमारी नानियों से हमारे तक आया है और नानियों दादियों के जो नुस्खे होते थे, टोटके होते थे, बहुत फ़ायदेमंद होते थे। खाँसी के साथ जो है वो ज़ुकाम, नज़ला इसकी शिकायत है तो आपने स्टीम लेनी है, उसमें लौंग डाल लेना है। तो ये चीज़ फ़ायदेमंद है, आपके लिए बहुत फ़ायदा होगा। और खाँसी का जो है इलाज आपने सिंपल, अगर आपके पास कुछ भी नहीं है, एक जो है वो आपने शहद का जो है वो 1 चम्मच लेना है और उसके ऊपर काली मिर्च डाल के वो यूज़ करनी है। बिल्कुल आपकी जो पुरानी खाँसी होगी वो भी ठीक हो जाएगी। इसके अलावा जो टोटका जो मैं बताना चाह रही थी वो ये है हमारे पास कि आपने एक अमरूद लेना है, ना वो ज़्यादा कच्चा हो और ना वो ज़्यादा पका हुआ हो। आपने क्या करना है, सिंपल उसको, अगर कोयला अवेलेबल है तो उस पे आपने जला लेना है। कोयला नहीं है तो आपने क्या करना है, गैस पे उसको जो है वो उसकी सारी साइडों पे जला लेना है। कोशिश करनी है बिल्कुल ब्लैक हो जाए। फिर उसके ना 4 हिस्से आपने कर लेने हैं। 4 हिस्से करके उसके ऊपर जो है वो काला नमक डाल लेना है, फिर काली मिर्चें डाल लेनी है और उसको जो है वो आपने खा लेना है। और इसका जो है, आपने जब खाना है तो आपने कोशिश करनी है कि इसके बाद आपने पानी नहीं पीना 1 घंटे तक और आपने जो है वो चाय भी नहीं पीनी। ये जो आप काम मतलब आप करेंगे तो इससे ये है कि आपकी इंशाल्लाह बिल्कुल खाँसी ठीक हो जाएगी। और एक और चीज़ है कि आपने कोशिश करनी है कि 5 शाम 5 बजे करें, क्योंकि देखें 5 बजे मोस्टली जो है अब शाम हो जाती है तो हम जो है वो बिस्तरों में चले जाते हैं। फिर जो है वो पानी, चाय जो है वो हम इतना नहीं करते। आपने इस टोटके के बाद जो है वो पानी नहीं पीना है 1 घंटे तक तकरीबन। तो जो ये टोटका बिल्कुल आज़माया हुआ है, आप बिल्कुल ठीक हो जाएँगे इंशाल्लाह। और आपकी जो खाँसी, अगर कोई भी खाँसी है, किसी किस्म की पुरानी खाँसी है तो आपकी ठीक हो जाएगी। अगर नहीं फ़ायदेमंद रहता तो इसके अलावा जो है आपने क्या करना है, दालचीनी ले लेनी है और किशमिश ले लेनी है। इसका जो है आपने आधा कप पानी में जो है वो इसको बॉयल करके कहवा बना लेना है। अगर छोटे बच्चे हैं तो 1 चम्मच दे देना है, अगर बड़े बच्चे हैं तो आपने आधा कप जो है वो उनको पिला देना है। इससे जो है आपकी खुश्क खाँसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो जो है मैंने अपनी तरफ से तो आपको बहुत मशवरे दे दिए हैं, मुफ्त मशवरे दे दिए हैं, तो आप लोगों ने जो है वो करना है ताकि आपको आराम आ जाए। और मैं अपने घर में भी ये अप्लाई करती हूँ ताकि ये मेरे बहन भाई जो हैं वो भी ठीक हो जाएँ। अपना बहुत सारा ख़्याल रखिएगा और मैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह कल आपको मिलेंगे। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।